दिस इज कॉल्ड द कोलकाता एग रोल। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स चाहिए। आपको चाहिए प्याज पतले पतले कटे हैं, नींबू डालकर और थोड़ा सा नमक, और फिर आप पराठा बनाइए और उसके ऊपर ही आप अंडा तोड़ के वो एग रोल अंडा और पराठा के साथ जोड़ दीजिए। मतलब अलग अलग नहीं है कि आपने पराठा बनाया फिर ऑमलेट बना के डाल दिया, साथ ही पकते हैं। और फिर उसमें माफ कीजिएगा मेरे मुंह से पानी आ रहा है। फिर उसके बीच में ये प्याज और कटे हुए प्याज और नमक और नींबू और वो हरी मिर्ची जो बारीक से आपने काटी थी वो सब डाल दें जो मैरिनेट हो चुका है। उसके ऊपर थोड़ा सा टमाटो केचप, फिर उसको रोल कीजिए, उसको एक टिश्यू में डाल के आधा टिश्यू तक उसको कवर कीजिए और फिर एक बाइट लीजिए।